जिम जा रहा हूँ, जिम जिम चल रहा है क्या? तेरे को भी दिखाता हूँ, हाय तो बोल दे। हेलो गाइस, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, पसंद आया तो। वेलकम टू द न्यू एपिसोड। और आज के एपिसोड में हम कुछ खास सेलिब्रिटीज के साथ हैं जो कि हैं, इनको कौन नहीं जानता, यस इंदर सर। और मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, उत्तराखंड के नंबर 1 यूट्यूबर, उत्तराखंड के नंबर 1 यूट्यूबर। और आशु ब्लॉग्स चढ़ने तो दो। मेरी से परनीत आ जाओ ना तो सही, ऐसी मन की है सच्ची तुम हो से बना रहा क्या? तो गाइस हम अभी 7 साल पहुंच गए। ये ब्लॉगर हमारे, ये आशु ब्लॉगर है ये भाई। आपका ब्लॉग का नाम क्या है? आप तो ब्लॉग बनाते हो सर? आपका क्या है ब्लॉग का नाम? मेरा आयुष ब्लॉग्स करके है। तो गाइस आयुष ब्लॉग्स को आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें यार। भाई को खूब, भाई की बॉडी देखो, भाई भी हंस रहे हैं। तो गाइस अभी हम पहुंच गए। कहाँ को जाना है? अच्छा यहाँ पे जाना है। मैं तो पहली बार आया हूँ, सर आए हैं दोनों, बहुत पहले भी आए हैं, पता नहीं कब आए हैं। ऐसा हो नहीं रहा सीधा। तो गाइस चलो चलते हैं। हम तो वैसे अभी पहुंच गए हैं, अभी पता नहीं कहाँ जा रहे हैं हम, लेकिन हम जा रहे हैं कहीं ना कहीं तो जा रहे हैं हम। अब पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, लेकिन हम जा रहे हैं। हम बोटिंग करेंगे भाई, कहीं नहीं जा रहे हैं, हम बोटिंग करेंगे। हम बोटिंग करेंगे। सब यहाँ पे ब्लॉगिंग कर रहे हैं। बोटिंग करने चलो चलते हैं और दिखाते हैं आपको बोटिंग करते हैं आज। गाइस ये तो हिल भी रहा है भैया। बोटिंग करनी 3 लोग हम, ठीक हो गया सर? कौन सा? तो मैं अभी बोट के ऊपर खड़ा हो गया हूँ। ये ऐसे हिलती भी है, ये देखो, ऐसे कर दूँ पूरा? नहीं यार गिर जाएंगे। मजाक कर रहा हूँ। तो मजा आ रहा है भाई? मजा आ रहा है, कितना मजा आ रहा है? बहुत ज्यादा मजा आ रहा है। मेरा मन तो कर रहा है ऐसे। शांति बहुत है ना यार, हाँ एकदम, ये देखो शांति देखो। वो वहाँ पे भी है बोट वाले। बिल्कुल भी आवाज नहीं भाई, यहाँ पे गांव की तरह हो रहा है बिल्कुल शांत एकदम। अब ये बताओ, आपको ये चप्पू चलाते चलाते थकान नहीं लगती? नहीं जी। अब यहाँ से अंदर जाएंगे सीता तालाब में। अच्छा बैठे वहाँ से यहाँ तक राम तालाब था, ये टर्निंग के बाद अंदर जाएंगे सीता तालाब। ठीक है अंकल। हाँ जी। और- कौन सा तालाब है ये? ये सीता तालाब सर। अच्छा सीता तालाब। वो राम तालाब हमारा खत्म हो गया, ये सीता तालाब में स्टार्ट हो गया। कितना टाइम हो गया अंकल आपको करते हुए? मेरे को हो गया 26-27 साल हो गया। 26-27। कुछ बता रहे इस एरिया को देख के, ये कौन सा कोना हुआ? सर ये भरत जी का कोना हुआ। और अंकल कुछ बता रहे हैं यहाँ की कहानी। ये जो एक शूटिंग हुई थी खून भरी मांग रेखा वाली, उसको यहीं पे गिरा था कबीर बेदी ने, मगर मैंने उसके चेहरे को खाया था ना। किसको? रेखा को? रेखा को। हाँ यार सुना तो, देखा भी है यार, सेट मैक्स में आती रहती है मूवी। तो फिर बदला, फिर वो बदला क्या लेती है, फिर अफसर बन के। लेती है अपना। हाँ बदला लेती है, मारती है सब। मेरी से परनीत आ जाओ ना तो सही, ऐसी मन की है सच्ची तुम हो सितारों की परे हुई गलती, सॉरी हमने गाया तुम क्यों सुनी, किसकी मर्जी जो थे। अब तो आए जा हमको ले जाए जा, आए जा अब तो आए जा हमको ले जाए जा। अभी हमारी बोटिंग हो चुकी है पूरी, और हमें मिल गया मेरे को केक। तो गाइस अभी हम उतरे हैं चावल खाने के लिए, खाना खाने के लिए। आप
पूरा कोहरा ही कोहरा गाइस, ये देख सकते हो आप। हम हैं अभी पहाड़ों की क्या वादियों में, वादियों में। अरे मोरी मैया, अरे मुझे लैंड करा दे।